हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज फराज और यू वाचिंग फैशन अबाउट मी। आज की इस वीडियो में बात करेंगे आपको हेयर ड्रायर खरीदने से पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। आजकल हेयर ड्रायर का यूज तो बहुत ज्यादा हो रहा है। लड़का लड़की हेयर को सुखाने के लिए हेयर ड्रायर का यूज कर रहे हैं। जब आप हेयर ड्रायर खरीदने जाए तो ये बातों का ध्यान रखें तो हेयर ड्रायर समय से पहले खराब ना हो जाए और आपके पैसे बर्बाद ना हो। इसलिए आज मैं आपको बताऊंगा कि हेयर ड्रायर खरीदने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएं। टिप नंबर 1, बजट को ध्यान में रखें। कोई भी चीज खरीदने से पहले हमें बजट को ध्यान में रखना जरूरी है। हमें बाजार में कई महंगे से महंगी चीज और सस्ते में सस्ती चीज मिलेगी, हेयर ड्रायर मिलेगा, लेकिन हमें हमारे बजट में रहकर हमें अच्छी चीज खरीदनी है, इसलिए हमें बजट को जरूर ध्यान रखना चाहिए। नंबर 2, कौन सा हेयर ड्रायर खरीदे। आपको जब मार्केट में हेयर ड्रायर खरीदने जाएंगे तब बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि मार्केट में कई प्रकार के और कई वेराइटी में हेयर ड्रायर आते हैं। इसलिए आपको सोच समझ कर और अच्छी कंपनी का और ब्रांडेड हेयर ड्रायर खरीदना चाहिए, जिससे वो लंबे समय तक चल जाए। नंबर 3, हेयर ड्रायर की जानकारी। आपको कभी भी कोई भी चीज खरीदने से पहले उसकी अच्छी तरीके से जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए। इस प्रकार आपको हेयर ड्रायर खरीदने से पहले भी उसकी कीमत, उसका प्रकार और वो कितनी वारंटी का आता है, वो कैसे इस्तेमाल होता है, उन सभी बाबतों को ध्यान में रखकर उसकी जानकारी ले लेनी चाहिए, जिससे आप लोग अच्छी तरीके से हेयर ड्रायर खरीद सके। ड्रायर की वोल्टेज जरूर चेक करें। हेयर ड्रायर खरीदने से पहले उसकी वोल्टेज जरूर देखें, क्योंकि जितना अधिक वोल्टेज होगा उतना अच्छी तरीके से आपका हेयर ड्रायर काम करेगा। सैलून में 1800 वोल्टेज का हेयर ड्रायर इस्तेमाल होता है। अगर आपके बाल ज्यादा घुंघराले है तो आप लोग 2000 वोल्ट का हेयर ड्रायर खरीद सकते हैं, जिससे आपके बाल अच्छी तरीके से सूख जाएंगे और आप उसे अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे। टिप नंबर 5, हेयर ड्रायर का वजन को भी ध्यान में ले। हेयर ड्रायर खरीदने से पहले उसका वजन जरूर ध्यान में रखें, और अगर आपका हेयर ड्रायर जरा वजन में है तो उसे इस्तेमाल करने में आपको ज्यादा परेशानी होगी। इसलिए वजन में कम वाले हेयर ड्रायर यूज करें और वजन में कम वाले हेयर ड्रायर को खरीदें, जिससे आपको यूज करने में कोई भी परेशानी नहीं रहेगी। टिप नंबर 6, हेयर ड्रायर वाटरप्रूफ है या नहीं वो चेक करें। हेयर ड्रायर खरीदने से पहले आपको उसके वाटरप्रूफ है या नहीं वो जरूर चेक करें। अगर वो वाटरप्रूफ नहीं है तो उसे कभी भी नहाते समय यूज करना नहीं चाहिए, क्योंकि वो पानी में भीगने के कारण वो बिगड़ जाएगा। अगर आपका हेयर ड्रायर वाटरप्रूफ है तो आप लोग पानी में नहाते समय उस हेयर ड्रायर का इस्तेमाल कर सकते हैं और आपका हेयर ड्रायर बिगड़ेगा भी नहीं। 6 टिप को ध्यान में रखने के बाद आप लोग हेयर ड्रायर खरीद सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।